बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए, ऑल पे क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस आएँ और ऐसी अच्छी अच्छी ऑफ़र से आप फ़ायदा उठाएं। और इसके अलावा इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, ताकि दोस्तों को भी इन अच्छी अच्छी ऑफ़र से फ़ायदा उठाने को मिले। तो यहाँ पे मैं आपको रिव्यू दे रहा हूँ एक एयर कंडीशनर शॉप का। एयर कंडीशनर शॉप्स हैं पाकिस्तान के अंदर, इन्होंने बहुत सारे एयर कंडीशनर मंगवाए हुए हैं आपके लिए। डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर हैं, बहुत प्यारे एयर कंडीशनर हैं इनके पास, छोटे एयर कंडीशनर, बड़े एयर कंडीशनर, बहुत कम बिजली खर्च करने वाले एयर कंडीशनर। आपको पता है कि डीसी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी जो है, डबल डीसी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में आ रहा है इस वक्त। बहुत अच्छा एयर कंडीशनर आ रहे हैं, बहुत कम बिजली लेके चलने वाले एयर कंडीशनर्स। और इसके अलावा बैटरी बैकअप के साथ 4 घंटे का बैटरी बैकअप, 8 घंटे का बैटरी बैकअप, ये मुख्तलिफ बैटरी बैकअप के साथ आ रहे हैं एयर कंडीशनर इस वक्त। अगर आपकी बिजली नहीं भी होगी, लोड शेडिंग, जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बिजली के बुरे हालात हैं, तो आपको ये ब्लू स्टार में मुख्तलिफ़ कंपनियों के अंदर और ये जो दूसरे एयर कंडीशनर्स हैं ओरिएंट के अंदर, और इसके अलावा बहुत सारे ब्रांड्स हैं इनके पास। पैनासोनिक का ब्रांड है इनके पास, चाइना के मुख्तलिफ ब्रांड्स हैं इनके पास। बहुत सारे ब्रांड्स में ये डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर आपको ऑफ़र कर रहे हैं। स्प्लिट डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर, बहुत बेहतरीन किस्म के प्यारे प्यारे एयर कंडीशनर्स। उम्मीद है कि दोस्तों आपको इस ऑफ़र में से बहुत फ़ायदा मिलेगा। इनकी मुख्तलिफ शॉप्स पूरे पाकिस्तान में हैं। ब्लू स्टार के नाम से इनकी शॉप्स हैं। इन्वर्टर डीसी इन्वर्टर सप्लाई दे रहे हैं और बहुत प्यारे प्यारे एयर कंडीशनर्स इनके पास मौजूद हैं। और पेशावर में एक पठान भाई हैं हमारे, फ़िरोज़ ख़ान, उनकी शॉप है। उन्होंने खुसूसी हमें कहा था कि उनके शॉप का हम विज़िट आपको करा दें। तो ये जितना भी आप देख रहे हैं ये उनकी शॉप है, तो उसमें ये एयर कंडीशनर आपको मिलेंगे और बहुत ही सस्ते एयर कंडीशनर। इसके अलावा विंडो एयर कंडीशनर भी इनके पास अवेलेबल हैं। बड़े बड़े पैकेज एयर कंडीशनर, अगर आपकी बड़ी बिल्डिंग है, कोई बहुत बड़ी जगह है, वहाँ पे आपको ये पैकेज एयर कंडीशनर, ये अमेरिका से मामूली चले हुए एयर कंडीशनर उन्होंने इंपोर्ट किए हुए हैं। बहुत थोड़े चले हुए हैं, महीना 2 महीने चले हुए हैं। वहाँ आपको पता है कि अमेरिका में लोग जो हैं वो इन चीज़ों का इस तरह से नहीं करते कि जिस तरह पाकिस्तान में है कि रिपेयर करते रहते हैं और चलाते रहते हैं। ऐसी बात नहीं होती। वहाँ पे चीज़ ख़राब हो जाए तो फ़ौरन फिल इसको ख़त्म कर देते हैं। ये मल्टी इन्वर्टर AC भी आपको इसमें मिलेंगे, वो उसको ख़त्म करके डिस्कार्ड करके दूसरे ख़रीद लेते हैं, क्योंकि उनमें फ़ायदा होता है उनको। सैमसंग एयर कंडीशनर, जितने भी आपको अच्छे अच्छे ब्रांड्स हैं, सब के सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगे इनकी दुकान पे। और ये जो हमारे फ़िरोज़ भाई की दुकान है, इसमें हमें उम्मीद है कि आपको इसमें सुपर फ़ायदा मिलेगा। इसमें से ऑफ़र लेनी है तो वो जाइए इनके शोरूम पे, आप वहाँ विज़िट कीजिए, वहाँ से डायरेक्ट आप ख़रीद सकते हैं। इसके अलावा दूसरा तरीक़ाकार ये है कि आप इसको अपने घर पे मंगवा लीजिए। इनके पास सहूलत मौजूद है कैश ऑन डिलीवरी की भी, और आप थोड़े से पैसे पे करके आप कैश ऑन डिलीवरी आप अपने घर पे मंगवा सकते हैं। सिर्फ चंद 100 रुपये होते हैं वो, ताकि आपका बयाना हो जाए कि आप एयर कंडीशनर लेना चाहते हैं वाकई में। और इनके जो सेकंड हैंड एयर कंडीशनर हैं, नए एयर कंडीशनर की तो अपनी कीमत होती है, खैर वो भी इनके पास अच्छी सहूलत से आपको बाज़ार से बारियात मिल जाएंगे। और जो सेकंड हैंड एयर कंडीशनर वो बहुत ही प्यारी मुनासिब कीमत में आपको ये देंगे। सेकंड हैंड एयर कंडीशनर के हवाले से बात ये की जाए कि ये आपको जो दे रहे हैं वो बहुत ही अच्छी ऑफ़र में दे रहे हैं। वो ना होने के बराबर कीमत है। 5,000 रुपये से लेके 20-30 हज़ार रुपये तक इनके पास मुख्तलिफ़ ब्रांड के मुख्तलिफ़ एयर कंडीशनर्स मुख्तलिफ़ साइज़ में, मुख्तलिफ़ कैपेसिटी में आपको मिलेंगे। आपको पता है कि एयर कंडीशनर का जो यूनिट होता है वो टन होता है, BTU होता है। तो आधे टन से लेके 3 टन तक, यानी 12,000 BTU का जो 1 टन होता है, तो वो आपको मिल जाएगा। एयर कंडीशनर आपको इनके पास से मिलेगा। बाकी मार्केट आपको पता है कि इस वक्त मार्केट में धोखे बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। ये जो हैं ये पठान भाई हमारे फ़िरोज़ ख़ान, इनकी दुकान पे आप जाएंगे तो आपको कोई धोखा नहीं होगा, कोई मसला आपको नहीं बनेगा। बहुत अच्छा एयर कंडीशनर आप वहाँ से परचेज़ करके खूबसूरत अपने बिल्डिंग के साथ मैच करता हुआ एयर कंडीशनर इनके पास सहूलत मौजूद है। अगर आपको अपने बिल्डिंग पे लगवाना भी हो तो ये आपको इस तरह की सहूलत भी देते हैं और आप अपनी बिल्डिंग पे इनसे लगवा भी सकते हैं। उसके मामूली से चार्जेस होते हैं बहरहाल, और अक्सर तो ये चार्जेस छोड़ भी देते हैं कि ठीक है हमसे एयर कंडीशनर ले रहे हैं तो हम आपको लगवा के भी दे देंगे। अगर करीब हुआ, दूर हुआ तो फिर आपको थोड़े से चार्जेस पड़ जाएंगे, या आप अपने इलाके के टेक्नीशियंस, किसी एयर कंडीशनर के टेक्नीशियन जो होते हैं उनसे रब्ता करके आप उसको लगवा सकते हैं। इसमें कोई बड़ा मसले वाली बात नहीं होती। गैस इसमें फिल्ड होती है, अलबत्ता बहुत प्यारी गैस के साथ ये आ रहे हैं, बहुत अच्छी कूलिंग के साथ आ रहे हैं। डीसी इन्वर्टर का तो आपको पता है कि बहुत मज़ा है, एक बल्ब के बराबर बिजली ये खर्च करते हैं, कोई इसकी बिजली का खर्चा नहीं, कोई टेंशन नहीं, बिल आपको नहीं आने वाला।
और बहुत थोड़े पैसों में आप एयर कंडीशनर चला सकते हैं। ऊपर से फिर बैटरी की बैकअप की सहूलत, ये आपके लिए बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी होगी। ये पाकिस्तान में अभी इंपोर्ट हुई है, पहले इस तरह की चीज़ कोई नहीं थी अलबत्ता। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको आज की ऑफ़र पहले ऑफ़र्स की तरह बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको ऑफ़र अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक दें, और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए, ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस आएँ। देखने के लिए बहुत